नमस्कार दोस्तों, TSCT चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। और वक्त हो गया दिन की सबसे बड़ी बहस का, यानी गोट फार्मिंग का दोस्तों। तो मुझे कई सारे लोगों ने मुझे पूछा था, हाल ही में कमेंट करके भेजा था कि भाई गुजराती और जो मारवाड़ी है वो सेलिंग कैसे करते हैं। तो उनके लिए मैं आज एक वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, एक सेलिंग रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों कि गुजराती और मारवाड़ी को मार्केट में प्रोडक्ट कैसे उतरते हैं, और मार्केट में जो कौन सा भी प्रोडक्ट, चाहे वो गोट फार्मिंग का हो, चाहे फार्मिंग रिलेटेड हो या कोई अन्य प्रोडक्ट हो, तो ये लोग इतने सामने कैसे गए और हम लोग जो है उनके पीछे पीछे कैसे आ रहे हैं दोस्तों। तो मैं ये, अगर ये आपको वीडियो देखना होगा तो एंड तक देखिए दोस्तों, ठीक है, आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दूंगा। और इसके पहले मैंने एक सेलिंग वाला वीडियो डाला था दोस्तों कि 3 टाइप्स ऑफ सेलिंग, ठीक है, वो ज़रूर जाके देख लेना दोस्तों। उसके बाद ही ये वीडियो देख लेना दोस्तों, ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों बात करेंगे आज हम गुजराती और मारवाड़ी की तो सबसे पहले बात करते हैं आज गुजरात के विषय में दोस्तों। तो गुजरात अपने आप में एक देश है दोस्तों, ठीक है, गुजरात अपने आप में एक देश है। ये 5% पॉपुलेशन, टोटल हमारे देश की 5% पॉपुलेशन, लगभग 1/4 जो देश का है वो गुजरात कर रहा है। क्या 1/4 जो एक्सपोर्ट है वो गुजरात कर रहा है। ध्यान दीजिए, 1/4 कॉटन देश का गुजरात से प्रोड्यूस हो रहा है, 1/4 दूध देश का गुजरात से निकल रहा है। दुनिया में से 10 में से 8 बड़े डायमंड गुजरात में पॉलिश हो रहे हैं दोस्तों। तो आज यह वो स्टेट है जो 1990 से 1981 में देश के टॉप 10 स्टेट्स में भी नहीं शुमार था दोस्तों। आज ऐसी कंडीशन है दोस्तों, वो अभी टॉप पे है, ठीक है। तो बात करते हैं गुजराती और मारवाड़ी लोग की, तो इनको बचपन से ही सिखा रहता है कि धंधा क्या करना है, धंधा ही करना है और धंधा कैसे करना है। तो इनका एक डायलॉग है दोस्तों, इनका एक फेमस डायलॉग है, आप भी अपने मन में डाल दीजिए अगर आपको धंधा करना होगा तो। इनका एक डायलॉग है कि पढ़ लिख के किसी कंपनी में मिडिल लेवल मैनेजर बनने से अच्छा छोटी सी दुकान क्यों ना खोल लो। ठीक है दोस्तों, इनका क्या डायलॉग है, पढ़ लिख के किसी कंपनी में मिडिल लेवल मैनेजर बनने से अच्छा क्यों ना एक छोटी सी दुकान क्यों ना खोल लो। बचपन में बच्चों को सिखा देते दोस्तों कि लाइफ में कुछ बड़ा करना है, लाइफ में कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा करूच्छे दोस्तों, ठीक है। कि इन लोग जो, इनके जो पिताजी लोग हैं, इनके जो बड़े लोग हैं, वो लाइफ में इनको कुछ ना कुछ बड़ा सोचने के लिए बात करते हैं। जो सरकार बोलती है राज्य का GDP इतना है, मतलब GDP मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, उसमें गुजरात स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट मतलब GSDP देश के मुकाबले बहुत आगे चल रहा है दोस्तों, ठीक है। सबसे टॉप में गुजरात है, बाकी के जो 25% 40% जो GDP है वो गुजरात की है, और अन्य 25% जो पूरे देश मिला के GDP है दोस्तों। चाहे किसी की बात कर ले आप, मैन्युफैक्चरिंग में गुजरात अकेला राज्य है जो 40% कर रहा है, और बाकी अन्य राज्य जो है वो 25% दोस्तों। ये लोग जो है अपन जो कैसे अन्य राज्य वाले सब्सिडी पे डिपेंड रहते हैं, जैसे गोट फार्मिंग में सब्सिडी मिलेगी, फिश फार्मिंग में सब्सिडी मिलेगी, फार्मिंग रिलेटेड सब्सिडी मिलेंगी। ये लोग दोस्तों सब्सिडी पे डिपेंड नहीं रहते दोस्तों। आप ये मन में डाल दीजिए दोस्तों कि गुजरात इतना सामने क्यों निकला दोस्तों। गुजरात की जो मेहनत है, गुजरात की जो कष्ट है, मेहनत है, और उनके बल पे और उनकी जो दिमाग है वो इतना तेज़ी से काम करता है दोस्तों। वो लोग कभी भी आगे का सोचते, पीछे का सोचते नहीं। ये तो आगे करो या तो उससे आगे सोचो, इनका एक डायलॉग है दोस्तों, ठीक है। तो बात करते हैं लोग सब्सिडी भी नहीं लेते दोस्तों, एक सब्सिडी पे डिपेंड भी नहीं रहते दोस्तों। तो मेरी बात आपसे सिर्फ यह है, अगर ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, अगर गुजरात एक इंडिपेंडेंट देश होता, सुनिएगा भारतवासियों, अगर गुजरात एक इंडिपेंडेंट देश होता तो चाइना के बाद, साउथ कोरिया के बाद
गुजरात एक फास्टेस्ट इकोनॉमी वाला देश होता दोस्तों, एक रियली था दोस्तों, क्योंकि उनका जीडीपी और इकोनॉमी इतने तेज़ी से ग्रोथ हुआ दोस्तों। जो बात 1980 में देश टॉप 10 में नहीं होता था, उससे इनकी इकोनॉमी बढ़ी। क्यों बढ़ी दोस्तों? इनका खाद, इनका दूध, इनका कॉटन, इनका मैन्युफैक्चरिंग, और दुनिया में से 10 डायमंड जो है गुजरात में प्रोड्यूस हो रहे हैं दोस्तों। इसकी वजह से इनकी इकोनॉमी बढ़ी दोस्तों, इनकी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी दोस्तों। तो आपके मन में आता होगा गुजरात की हिस्ट्री क्या है आखिर में, तो गुजराती ऐसे कैसे बन गए भाई? तो इनके खून तो बात करती दोस्तों इनकी कैसा इनका बिजनेस एक्चुअल में। तो एक्चुअली इनको विरासत में जो गुजरात को है वो 1600 किलोमीटर का लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन मिल गया दोस्तों। ठीक है, पूरे देश में इतना लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन किसी अन्य राज्य में नहीं था दोस्तों। तो व्यापार का जो माहौल है वो सदियों से बना हुआ था। तो उससे क्या हुआ दोस्तों, जो बिजनेस था उनके खून में आ गया। और 1600 किलोमीटर का जो इनका जो कोस्ट लाइन था, कोस्ट लाइन मतलब समुद्र किनार पट्टी, वो किनार पट्टी में कैसे सदियों से व्यापार चल रहा था, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट चालू था। इसके कारण जो उनका जो बिजनेस है वो इनके खून में उतर गया, और तब से इन लोगों ने पैसा ये बिजनेस चालू करना सोचता है। ये क्या करते हैं दोस्तों, पैसा बचाते हैं, नहीं पैसा इन्वेस्ट करते हैं। इनका एक ही कंज्यूम है, पैसा कंज्यूम करते हैं। पैसा कंज्यूम नहीं करते दोस्तों, पैसा इन्वेस्ट करते हैं। हम क्या करते हैं, पैसा कंज्यूम करते हैं, पैसा बैंक बैलेंस में डालते हैं, हमका ढंग म्यूचुअल फंड और फिक्स वगैरह में डालते रहते हैं, फालतू का पैसा। ये क्या करते हैं दोस्तों, पैसा जमा करते हैं, पर पैसे को इन्वेस्टमेंट तो भी अलग ठिकान में इन्वेस्टमेंट करते हैं, अलग अन्य बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं। एक होता है मजा, एक होता है जमा। म और जम को मिला के मजा। गुजराती मजा कम करता है और जमा ज़्यादा करता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो और आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन मिल गई इसलिए भैया आगे निकल गए, आगे उड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा उड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा सामने चले गए। ऐसा नहीं है भैया, ऐसा नहीं है। दुनिया भर का विश्वास गुजरात में ही क्यों है? दुनिया भर का इन्वेस्टर वो गुजरात में ही क्यों इन्वेस्ट करना चाहता है? और दुनिया भर का जब बाकी अन्य राज्य में जब इन्वेस्ट कर रहे थे इन्वेस्टर, जैसे खासकर बात करते हैं वेस्ट बंगाल की, तो जब रतन टाटा वेस्ट बंगाल में एक बड़ा कारखाना खड़ा करना चाहते थे, पर हमारी जो दीदी है ममता बनर्जी, कौन ममता दीदी, उन्होंने ये नटखटिया हमको नहीं चाहिए, इनको निकालो, ये नटखटिया हमको चाहिए ही नहीं। तो उस नटखटिया को मतलब टाटा जी को किसने वेलकम किया दोस्तों? गुजरात ने। गुजरात एक वेलकमिंग स्टेट है दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों गोट फार्मिंग की रिलेटेड हो, चाहे फिश फार्मिंग के रिलेटेड हो, चाहे मत्स्य पालन, दूध डेयरी वगैरह जितने भी फार्मिंग रिलेटेड दोस्तों है, कॉटन हो गया और जितने भी कोई भी बोले मैन्युफैक्चरिंग हो गया दोस्तों, तो ये गुजरात इसमें सामने क्यों है दोस्तों? क्यों? बात करते तो दोस्तों यहाँ पे बच्चे को जो बचपन से जानना पड़ता है कि नो रिस्क नो रिवॉर्ड। ठीक है दोस्तों, वो आप भी जान लीजिए। अगर बिजनेस में आप रिस्क नहीं लोगे तो रिवॉर्ड आपको मिलेगा ही नहीं। ठीक है दोस्तों, ये वो लोग हैं जब बचपन से रिस्क लेना सिखा देते हैं दोस्तों, अपने बच्चे को बचपन से ही रिस्क देना सिखा देते हैं दोस्तों। तो देखिए मैं बताऊँ गुजराती कौन दोस्तों, असल में जो गुजराती है होते कौन, गुजराती को पहचानता कौन? गुजराती जो है दोस्तों जो मारवाड़ से माल खरीदता है सस्ते में। कौन? गुजराती जो है दोस्तों जो मारवाड़ से माल खरीदता है सस्ते में और सिंधी को बेचता है महंगे में। ठीक है, ओ माय गॉड, ये मैंने क्या कह दिया। गुजराती कौन असल में दोस्तों? जो मारवाड़ी से माल खरीदता है और सिंधी को बेचता है उसे कहते हैं गुजराती। ये तो ज़िंदगी में कभी ऑनलाइन माल ना खरीदे दोस्तों, ये ऑनलाइन माल तब खरीदे दोस्तों जब डिस्काउंट मिलता है दोस्तों। ये डिस्काउंट के इतने दिमाग में घुसा पड़ा है दोस्तों। आप किसी गुजराती से मिलो या आपकी दुकान में कोई गुजराती आएगा प्रोडक्ट खरीदने, भाई साहब इतना डिस्काउंट लेगा, एड़ी चोटी जोर लगा के एक कर देगा दोस्तों, ज़मीन आसमान एक कर देगा दोस्तों, लेगा दोस्तों, लेकिन डिस्काउंट ले लेगा दोस्तों। और सामने वाले को जो है ना, इनकी एक टैक्ट है दोस्तों, सामने वाले को बुरा भी नहीं लगेगा दोस्तों। जान दो 10 रुपये कम कर दो, आपको जो प्रोडक्ट में मार्जिन थी दोस्तों वो भी आपको मार्जिन भी नहीं मिलेगी दोस्तों। इतना चालाक चतुर दोस्तों, चालाक चतुर है गुजराती। तो गुजराती कभी भी बड़ा मधुर भाषी होता है दोस्तों। गुजराती कभी लड़ाई झगड़े पे विश्वास ही नहीं करता दोस्तों। गुजराती बोलता है आप अपना सपना पूरा कर लो, नहीं तो कोई नौकरी पर रखेगा आपको उनका सपना पूरा करने के लिए। अगर आप सपना सोच रहे होंगे कि मेरा सपना गोट फार्मिंग डालने का है, तो आप अपना सपना पूरा कर लो, नहीं तो कोई और दूसरा आपको अपने सपने पूरे करने के लिए रखेगा दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, ये बात आप ध्यान में रख लीजिए दोस्तों, रट्टा मार लीजिए। पर इनकी एक खासियत है दोस्तों, गुजरात जो लगभग 25% 75% सामने चल रहा है दोस्तों। दुनिया के टॉप सिटी में गुजरात का नाम क्यों नहीं आता दोस्तों? तो क्यों नहीं आता? क्योंकि टेक्नोलॉजी की वजह से। लगभग जो 75% दोस्तों लोग हैं गुजरात के, वो टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, और बाकी के 25% है वो अभी कैश पे खेल रहे हैं दोस्तों। तो बात करते स्मार्ट सिटीज़ की, तो बेंगलोर, पूना, मुंबई, दिल्ली, ये 4 स्मार्ट सिटीज़ क्यों है? गुजरात तो क्यों नहीं है? क्यों? क्योंकि दोस्तों इनका जो व्यापारी है, व्यापारी वर्ग के 25% जो लोग हैं अभी भी कैश पे काम कर रहे हो, बाकी के 75% तो अपने खुद के मतलब टेक्नोलॉजी पे निर्भर है, और जो लगभग 25% है दोस्तों वो अभी भी कैश पे काम कर रहे हैं दोस्तों। तो बात करते हैं इंडिया की फोर्ब्स लिस्ट की। इंडिया की फोर्ब्स लिस्ट हो या इंडिया की दुनिया भर की लिस्ट हो दोस्तों, पर देश एक तरफ और गुजरात एक तरफ। लगभग 50% जो अरबपति है वो गुजरात से निकलते हैं, और बचे हुए जो 50% है दोस्तों वो अन्य राज्य से। अंबानी हो या अडानी हो, दिलीप सांघवी हो या अजीम प्रेमजी हो दोस्तों, पटेल हो या करसम भाई पटेल, गुजराती ने देश में धूम मचाई है दोस्तों। क्यों धूम मचाई दोस्तों? क्योंकि इन लोग मेहनत बहुत करते हैं, कुछ बड़ा करूँ छे, अपना डंका वाजू छे, कुछ बड़ा करूँ छे, कुछ बड़ा सोचूँ छे दोस्तों ये। और गुजराती की एक नॉर्थ अमेरिकन, मतलब जो गोरा अमेरिकन रहता है, उसकी इनकम से ज़्यादा इनकम हमारे गुजराती, जो एवरेज इनकम वाला आदमी है गुजराती, उसकी इनकम होती है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ऐसा होता है। तो दोस्तों बात करते हैं दोस्तों गोट फार्मिंग की। तो गोट फार्मिंग में सबसे ज़्यादा कौन गोट सेल करता है दोस्तों? एक तो मारवाड़ी और तो एक गुजराती। राजस्थान में जो सिरोही जिला है, वहाँ पे जो सिरोही नस्ल की बकरी पाली जाती है, वो बेचते कौन है दोस्तों? मारवाड़ी। और उससे लेता कौन है सस्ते में? गुजराती। ठीक है दोस्तों, ये बात आप ध्यान में रख दीजिए। पर सस्ते में रहता है मारवाड़ी से गुजराती, और बेचता को कितने में? सबसे ज़्यादा महंगा में बेचता है गुजराती। तो आप बात करते हैं गोट फार्मिंग की। तो गोट फार्मिंग में ऐसे होती है दोस्तों सेलिंग। अगर आपको भी गोट फार्मिंग चालू करना है तो आप जल्द से जल्द कीजिए दोस्तों, ठीक है। और सेलिंग और मार्केटिंग के इसके पहले मैंने जो वीडियो डाला था वो जाके एक बार ज़रूर देख लेना दोस्तों, एक प्रकार का आप मोटिवेशन हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, और लगभग जो मैंने इसके पहले जो वीडियो बना था, क्या lot of people are asking me, lot of people are asking me, train me on communication skill. I want make my skill grow up sir। मैं आज उनको उस वीडियो में बता चुका हूँ कि मैं जितने भी सेलिंग के जो 3 टिप्स दिया है वो मैं पिछले वाली वीडियो में बता चुका हूँ ऑलरेडी दोस्तों। तो जाके एक बार देख लेना दोस्तों, ठीक है। तो देखते रहिए दोस्तों, सब्सक्राइब करिए, अच्छा लगता हो तो दूसरे को भी हेल्प करिए दोस्तों, शेयर करिएगा दोस्तों। थैंक यू वेरी मच फॉर